हेलो दोस्तों। हेलो दोस्तों। हाय दोस्तों। दोस्तों, एक और टॉपिक आई है मेरे पास। आप इस टीवी में ये प्रॉब्लम है, ये नो साउंड की प्रॉब्लम है। इसमें साउंड नहीं है। ठीक है दोस्तों, इसमें साउंड है, देखिए इसमें साउंड नहीं है। बाकी पिक्चर ओके चल रहा है, इसमें बिल्कुल साउंड नहीं है। तो चलिए देखते हैं कि इसमें साउंड क्यों नहीं है। डिश का जो साउंड है पूरा है। आप देख रहे हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए डिश का जो साउंड है वो मेरा पूरा है। देख रहे हैं, बढ़ा देने पर भी इसमें कोई साउंड नहीं आ रही है। साउंड का प्रॉब्लम है। चलिए उसको फटाफट खोल लेते हैं और देखते हैं। तो मैं खोल कर रखा हूँ कि आपका समय कम लगे। आप देखिए, मैं इसमें खोल के रखा हूँ। आप देखिए, आप सोचेंगे कहीं टीवी में म्यूट करके छुट्टियाँ बना रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। जो भी है रियल है। ये देखिए साउंड का तार है, लगा हुआ है। ठीक है, ये साउंड का तार इसमें लगा हुआ है, ये भी लगा हुआ है, फिर भी ये साउंड नहीं आ रही है दोस्तों। तो क्यों नहीं आ रहा है, चलिए इसको चेक करते हैं पारी पारी से। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इसको चलिए चेक करते हैं कि इसके साउंड कहाँ से प्रॉब्लम है। ठीक है दोस्तों, आप मीटर में बने रहें। सबसे पहले इसकी जो है सबसे पहले वोल्टेज चेक करेंगे, आईसी पे वोल्टेज आ रहा है कि नहीं। तो ये मेरा ग्राउंड है, ये देखिए 110 बन रहा है। ठीक है, 110 बन रही, टीवी चालू है, प्रैक्टिकल भी ठीक ही है। और ये स्टार्टिंग के लिए जो आता है 10 वोल्टेज 11 वोल्टेज वो भी सही है। और साउंड के लिए देखिए जो 22 वोल्टेज आ रहा है, जहाँ यहाँ की 16 वोल्टेज जाना चाहिए। ठीक है दोस्तों, यहाँ 16 वोल्टेज जाना चाहिए। तो मैं इसको बंद किया हूँ। अभी वापस देखते हैं कि 16 वोल्टेज लेने के बाद क्या ये काम करेगा कि नहीं। तो इसको हम चेक करेंगे पहले कि इसमें 16 वोल्टेज कहाँ से और क्यों जा रहा है। 16 वोल्ट जाने पर क्या ये काम करेगा कि नहीं करेगा। ठीक है दोस्तों, ये इसका साउंड सेक्शन है जिसमें 203 आईसी लगी हुई है। अब देखते हैं कि आईसी के पास 16 वोल्टेज जाता है कि नहीं। ठीक है दोस्तों। हाँ तो दोस्तों, आपने देखा कि यहाँ देखिए ये 22 वोल्टेज दिखा रहा है। ठीक है दोस्तों, मीटर देखिए 22 वोल्टेज डीसी दिखा रहा है। और यहाँ आउटपुट के लिए 10 वोल्टेज ठीक ही है। प्रोटोकॉल के लिए भी ये 25 वोल्टेज ठीक है। और 110 की सप्लाई भी सही है। अब यहाँ जो साउंड के लिए 16 वोल्ट आना चाहिए, पर यहाँ 16 वोल्ट नहीं आ रहा है, 22 वोल्टेज दिखा रहा है। पर 22 वोल्ट क्यों आ रहा है, इसका रीज़न क्या है कि इसकी जो सप्लाई है वो खर्च नहीं हो रही है। मतलब इसका खर्च होती तो ये 16 वोल्टेज काम करता, और जिसका खर्च हो रहा है वो देखिए सही है। तो खर्च क्यों नहीं हो रहा है, तो यहाँ से लाइन से आप चेक कीजिए। यहाँ आइए, देखिए नहीं है सप्लाई, यहाँ देखिए है। ठीक है, इस बीच का रेजिस्टेंस ख़राब है, इसलिए साउंड में देखिए करंट नहीं जा रही, मतलब सप्लाई 16 वोल्ट नहीं जा रहा है। इसके बीच का रेजिस्टेंस ख़राब है। क्यों ख़राब है, हो सकता है कि ये आईसी ख़राब हो, तभी तो इसका रेजिस्टेंस उड़ा हुआ है, इसलिए साउंड नहीं दे रही हो। तो सबसे पहले हम यहाँ रेजिस्टेंस लगाएंगे। ठीक है, उसके बाद तब साउंड ऐसे चेक करेंगे। अगर सही होगा तो फिर बजेगा, नहीं सही होगा तो फिर नहीं बजेगा। तो इसको वापस चेंज कर देंगे। तो सबसे पहले हम इसको चेंज करते हैं। आप देखिए, इसमें जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है उसको हम बाहर करते हैं। ओह, शोल्डर ठंडी हो गया दोस्तों, मैं थोड़ा सा ब्रेक लेता हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं ब्रेक के बाद। तो देखिए हमने ब्रेक के बाद वापस मिल गया। ये देखिए यही एक रेजिस्टेंस है जो मैंने इसमें से निकाला हूँ। ठीक है, देखते हैं दोस्तों, यही है। अब मैं इसमें नया रेजिस्टेंस लगा देंगे।
ये रहा, देख रहे हैं, ये 1 वाट की रेजिस्टेंस है। हम इसको इसमें नया भी इंस्टॉल करेंगे। इसके बाद से देखते हैं कि हमारा काम कर रहा है कि नहीं। ठीक है दोस्तों, ये मैंने इसमें नया लगाया, ये अच्छी तरह से लगा दिया, ये देखिए। ठीक है, अब इसको हम सोल्ड कर देंगे। उसके बाद इसको चेक करेंगे कि क्या ये कह रहा है काम कर रहा है कि नहीं। सोल्ड भी हो गया अच्छी तरह से, इसको कट कर देंगे। तो पहले वीडियो में बताया था कि अगर वोल्टेज ज़्यादा मिले तो सीधा दिमाग काम करता है कि आईसी के अंदर इसका वोल्टेज नहीं जा रहा, वर्क नहीं कर रही, जिसकी वजह से ये वोल्टेज इसका ज़्यादा मिल रहा है। ठीक है दोस्तों, चलिए वापस फिर चेक करते हैं। मीटर को ऑन किया और टीवी को वापस चालू करते हैं, देखते हैं क्या कह रहा है। ये लीजिए, मेरा टीवी चालू हो गई। कुछ गड़बड़ है दोस्तों, टीवी देखते हैं क्या गड़बड़ है। रुकिए, थोड़ा ब्रेक लीजिए। ये देखिए दोस्तों, फॉल्ट मिला है। यहाँ देखिए, अपना 21 वोल्ट सप्लाई है, यहाँ नहीं है। ठीक है, तो इसको लगाने पर अभी जब लगा रहा था तो मेरा सीरीज ग्लो कर रहा था। ठीक है दोस्तों, अभी देखिए इसमें टच करेंगे, अभी देखिए मेरा सीरीज देखिए ग्लो कर रहा है। ठीक है, और यहाँ की सप्लाई भागेगी और आएगी। अब देख रहे हैं, देखिए 16 वोल्टेज हो रहा है, कट जा रही है। ठीक है, देख रहे हैं दोस्तों, क्योंकि मैं मेन पे नहीं लगाया हूँ, सीरीज पे लगाया हूँ। इसकी सप्लाई देखिए कैसे ब्रेक कर रहा है। तो इसका मतलब कि आईसी ख़राब है। तो क्या देखते हैं, और तेरी की तो हीटिंग है जी, ये तो हीट है, ये हीट होना है, मतलब कि आईसी ख़राब है। थोड़ा सा हमको हीट लग गया, हीट ये आईसी ख़राब है, इसको वापस चेंज करेंगे। ठीक है दोस्तों, चेंज करके फिर आपको लगाकर नया दिखाते हैं, फिर इसके साउंड की समस्या हल हो जाती है। तो मैं आकर लगाकर दिखा रहा हूँ दोस्तों। इसको मैंने अच्छी तरह से सोल्ड पेस्ट इससे सिक्वायर से निकाल दिया हूँ। अब इसको निकाल लेंगे, इस आईसी को निकाल लेंगे, क्योंकि अभी भी हीट है यह। तो इसको निकाल देंगे। निकालने के बाद से इसमें दूसरा 203 का नया डालेंगे। जो मेरा साउंड का प्रॉब्लम, अगर यही मैं सीरीज में ना लगाकर मेन में लगाया होता दोस्तों, तो वापस रेजिस्टेंस हमारा जो था वो जल जाती। ये देखिए, ये 203, ये रहा 203 ख़राब है। अब इसमें दूसरा हम डालकर चेक दिखाते हैं दोस्तों। ये रहा नया आईसी, मैंने निकाल लिया हूँ। ये पुराना आईसी रहा, ये 203 का नया आईसी रहा। अब इसमें धीरे से इंस्टॉल कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब इसमें धीरे से इंस्टॉल कर देंगे बिना जल्दबाजी किए। चलो भाई, सावधानी पूर्वक लग जाए इसमें। ये इसमें लग गया। अब इसकी जो पेच है वो भी कस दिया जाए। इसका पेच जो है ये भी इसमें लगा दिया जाए। ये इसका पेच लग गया इसमें, ये भी टाइट कर दी जाएगी अच्छी तरह से, कोई लूजिंग वूजिंग ना होने, तो हीट होने की वजह से वापस ख़राब हो जाएगी। अभी तक इसको बारी है सोल्ड करने के लिए। अब इसको फटाफट हम सोल्ड कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों,
इसको फटाफट हम इसमें सोल्ड कर लेंगे। उसके बाद इसको चेक करने की बारी आएगी। ये लीजिए, मैंने इसको फटाफट सोल्ड कर लिया अच्छी तरह से। ये रेस्टोरेंट जो ओपन किया था वो भी जोड़ लिया। अब बारी है इसको थोड़ा सा सफाई करने के लिए। इसका जो पेस्ट हम साफ कर दें। ये अच्छी तरह से एकदम सफाई हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब बारी है इसको चेक करने की। ये मीटर मैंने किया ऑन, ये लगाया यहाँ और ये लगाया यहाँ। ठीक है दोस्तों, ये लगाया यहाँ। अब हम मीटर पे ध्यान दीजिएगा, हम इसको लाइट देंगे। इसको हम लाइट देंगे। ये दे दिया मैंने इसमें लाइट। ये देखिए मेरा 15 वोल्टेज आ गया। ठीक है दोस्तों, मीटर पे ध्यान दीजिए। ये देखिए मेरे साउंड के आईसी के पास ये 15 वोल्टेज आ गई। ठीक है, जिसको हमें तलाश थी। ये देखिए यहाँ ठीक सप्लाई सब बराबर हो गई। ये भी यहाँ बराबर हो गया। अब बारी है इसको चेक करने के लिए। तो वापस टीवी बंद करें, इसको पलटी करें। पलटी करने के बाद से अब इसमें जो लीड वगैरह था वीडियो का वो उसमें इंस्टॉल करेंगे। अब स्पीकर एक लगा है, दूसरा स्पीकर भी इसमें लगा दें। अब इसको हम चेक करेंगे बिजली में लगाकर, देखते हैं बोलता है कि नहीं। बोलने लगा। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा सीरीज में है। अभी मैं इसको मेन में कर रहा हूँ। ये देखिए, चलो भाई थोड़ा सा मेन में आ जाइए। हाँ, ये हो गया मेन में। अभी देखिए बोलना शुरू कर देगा। टीवी खुल गई। ये कोई टेम्परेरी पेन किलर नहीं, आयुर्वेदिक औषधि। ठीक है दोस्तों, हमने क्या फॉल्ट बनाया, तो बंद करते हैं। तो दोस्तों हमने क्या सीखा, साउंड ऐसे ख़राब थी, उसका रेजिस्टेंस भी ख़राब था और हमने इसको साउंड को ओके कर दिया। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय दोस्तों। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। वेलकम।